डाउन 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 करो, डाउन करो। ये हाइड्रोलिक सिस्टम है। हाँ, थोड़ा रन करो। हाँ, मैं भी चलाओ। ये क्लीनिंग वाली मशीन है जी। ये प्लांट क्लीन करते हैं, रोड वगैरह क्लियर करते हैं। ये हाइड्रोलिक से इसका कनेक्शन है पूरा। देखें व्यूज, ये इस तरह जो है ना रोड क्लीन करती है। और इसी तरह ये हमारे जो है ना प्लांट में एक मौजूद है। ये देखिए बिल्कुल क्लीन कर रही है ये चीज़।